हाँ, तो फिर से बचपन की याद आ गई क्योंकि हम लोग फिर से ये ट्रेन में चढ़े हैं। ये टॉय ट्रेन जैसा है, एक्चुअली टॉय ट्रेन ही है। तो अच्छा लगता है, बचपन का याद ताज़ा करने के लिए। हम तीनों बैठे थे अंदर, और ये क्या है, ये ट्रेन एक लेक के चारों तरफ घूमती है। तो अच्छा लग रहा था, हवा आ रही थी, अच्छा एक्सपीरियंस था। ये वाला भी शारजा के अंदर ही आता है ये जगह, बट शारजा से थोड़ा दूर है, ऑलमोस्ट 3 घंटे ट्रैवल करना पड़ता है। चारों तरफ माउंटेन्स हैं, सो इट्स अ ब्यूटीफुल सीनिक व्यू।